हेलो दोस्तों, मैं जिग्नेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज एक नया टॉपिक लेके आया हूँ कि सॉफ्ट फूड कैसे साफ की पे जो दाने होते हैं वो कैसे साफ करें। आप देख सकते हो इसमें कितना कगनी और बाजरा है, उसके साथ कितना छिलके है। आपको ये सब दाने दिख रहे हैं मगर ये दाने नहीं है। आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसे निकालते हैं दाने को। देखिए कितना कैसा निकला है।